हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ Realme 3 Pro। तो चलिए शुरू करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। ये मैंने बाई किया है संगीता शोरूम के अंदर। ये वाला वेरिएंट है 6GB रैम 128GB वाला वेरिएंट है और ये मेरे को पड़ा है 17,000 रुपया। तो चलिए शुरू करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। ये रहा हमारा मेन बॉक्स। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन करते हैं आपको टॉप से में बॉक्स मिलता है। इसके अंदर आपको सिम एजेक्टर पिन मिलता है, साथ में आपको इसके अंदर बैक कवर मिलता है, साथ में यूज़र गाइड रियलमी इंफॉर्मेशन मिलता है। इसका जो बैक कवर दिया गया है सिलिकॉन बैक कवर है, काफ़ी अच्छा बैक कवर दिया गया है फ़ोन के अंदर। जो मैंने फ़ोन बाई किया है लाइटनिंग पर्पल कलर में बाई किया है। आप देख सकते हो ये रहा हमारा मेन फ़ोन जो कि लाइटनिंग पर्पल के अंदर है। चलिए देखते हैं कि बॉक्स के अंदर आपको और क्या मिलता है। बॉक्स के अंदर आपको 20 वाट का वो चार्जर मिलता है जो कि 5 वोल्ट 4 एम्पेयर का चार्जर है, जो कि रियलमी कहता है इसको वो चार्जर कहता है। और इसके अंदर आपको माइक्रो यूएसबी डेटा केबल मिलता है। आपको इसके अंदर टाइप सी पोर्ट नहीं दिया गया है, इसके वजह से आपको इसमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट ही दिया गया है। लेफ्ट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर मिलता है, डाउन साइड में प्राइमरी माइक्रोफोन, हेडफोन जैक, माइक्रो सपोर्ट, स्पीकर ग्रिल मिलता है। राइट साइड में पावर बटन मिलता है। टॉप साइड में आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन मिलता है। और बैक कैमरा 16 मेगापिक्सल बैक कैमरा है विथ 5 मेगापिक्सल डिप सेंसर विथ फ्लैश फिंगरप्रिंट सेंसर है। डाउन साइड में रियलमी का लोगो दिया गया है। बैक साइड ग्लास स्टिक है। इस फोन के अंदर आपको 4 आवर्स का बैटरी मिलता है जो कि 20 वाट का चार्ज से 40 मिनट्स के अराउंड चार्जिंग हो जाएगा। स्नैपड्रैगन 710 का प्रोसेसर दिया गया है, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर दिया गया है। 6GB रैम 128GB इंटर मेमोरी है विथ एंड्रॉइड 10 का जुलाई का अपडेट दिया गया है। Realme UI 0.1 में भी रन कर रहा है ये। अगर मैं बात करूँ कैमरा फीचर का, फोटोज़ पोर्ट्रेट मोड दिया गया है। मोर में गया है तो आपको स्लो मोशन, टाइम लैप्स, एक्सपोर्ट मोड, पैनोरामा दिया गया है। और वीडियो फीचर के बारे में और नाइट फोटो भी दिया गया है। अगर मैं वीडियो की बात करूं तो आप इसमें 4K 30fps 1080p 60 और 1080p 30fps के अंदर विथ इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजर से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और इसका जो फ्रंट कैमरा है 25 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा दिया गया है। इसका जो अपर्चर है f2.0 अपर्चर है, ये पिक्सल बीनिंग में काम करता है। इसका जो फ्रंट कैमरा है काफ़ी अच्छा है लो लाइट के सिचुएशन में भी। तो चलिए फटाफट आपको मैं Realme 3 Pro का कैमरा का सैंपल दिखाता हूँ, फोटो सैंपल दिखाता हूँ। I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं 4K में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ Realme 3 Pro का बैक कैमरे से। आप क्वालिटी देख लो कि क्वालिटी किस तरह से मिलता है बैक कैमरे का। इसका जो बैक कैमरे जो क्वालिटी है 4K में बहुत बढ़िया है। आप देख सकते हो ये आराम से जैसे iPhone 5 हो, iPhone 6s हो, iPhone 7 हो, उसको आसानी से टक्कर दे सकता है। इसके अंदर जो डायनामिक रेंज है बहुत बढ़िया डायनामिक रेंज है। आप देख सकते हो अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं 4K में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। मेरे को Realme 3 Pro का बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा काफ़ी अच्छा लगा है। लो लाइट के अंदर आपको जो बैक कैमरा फ्रंट कैमरा है ना, फ्रंट कैमरा बहुत बढ़िया काम करता है। लो लाइट के अंदर वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो, मस्त वीडियो रिकॉर्डिंग होता है इसके अंदर लो लाइट में। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिए, कमेंट करना मत भूलिए।
अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं Realme 3 Pro का बैक कैमरे से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो आपको ऑडियो देखो, ऑडियो किस तरह से मिलता है बैक कैमरे का, जो कि 16 मेगापिक्सल बैक कैमरा है, f1.6 का अपर्चर दिया गया है। इसका जो बैक कैमरा है वो सोनी का कैमरा है, जो कि OnePlus 60 में जो कैमरा दिया था वही कैमरा इसमें भी दिया गया है। तो इसके अंदर ऑप्टिकल इमेज सेंसर तो नहीं मिलता है, लेकिन इसके अंदर आपको EIS मिलता है। तो अभी जो मैं वॉकिंग कर रहा हूँ तो आपको देख सकते हो कितना स्टेबल वीडियो रिकॉर्डिंग करता है ये बैक कैमरे से। तो चलिए आपको मैं फटाफट इसका मैं आपको फोकस का टेस्टिंग दिखाता हूँ कि किस तरह से ये फोकस करता है। आप देख सकते हो ये फोकस है ना बहुत जल्दी करता है, क्योंकि इसके अंदर आपको ड्यूल ऑटो फोकस दिया गया है। इसकी वजह से इसका जो टेक्नोलॉजी है काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हो कितना जल्दी ये फोकस करता है। Realme 3 Pro का जो बैक कैमरा है काफ़ी अच्छा कैमरा है 2020 के हिसाब से भी, वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो किसके लिए भी हो। अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं Realme 3 Pro का फ्रंट कैमरा से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, जो कि 25 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है। तो आपको ऑडियो देख लो, रिकॉर्डिंग किससे मिलता है फ्रंट कैमरे से। अगर आपको मेरा Realme 3 Pro का अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, कमेंट करना मत भूलिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो गाइस।